वो देखो पुलिस। हेलो भाई, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल भाई। और आज का सीन है कि भाई एंटर का ना साउंड ठीक हो गया और भाई इधर एक लोकल का फेस्टिवल हो रहा है हमारा इधर काली माता का, और वो आपको मैं दिखाने के लिए ले जाऊँगा। गाइज देख लो भाई साहब, गाड़ी चलाना जा रहा, चाबी भूल गया। यहाँ पे जो भी देखेगा भाई हमको क्या कर रहे हैं बंदे, पागल हो चुके हैं ऐसे समझेंगे। कुछ भी आइडिया नहीं ना उनको क्या होता है ये मोटो ब्लॉग। अभी साउंड सुनना, पहले कैसा था और अभी। अब भाई एक लोकल वाला गैरेज ने अच्छा कर दिया साउंड को, सुनो साउंड को। सुन रहे हो साउंड, टप टप टप। अब भाई साउंड ठीक हो गया, अब अच्छा लगेगा गाड़ी चलाने में। बहुत ही बुरा लग रहा था। अब जाएंगे, घूम के आएंगे। अच्छा, फ्यूल भी नहीं है, फ्यूल डाल के जाएंगे। कुछ भी फ्यूल नहीं है, देख रहे हो। बहुत इतना भीड़ है भाई, ख़त्म नहीं हुआ है अभी तक। यहाँ पे लौटना पड़ेगा। वापस जाना पड़ेगा यहाँ से, बहुत भीड़ है भाई। यहाँ से घूम के वापस जाना पड़ेगा, बहुत ज़्यादा भीड़ है, देख रहे हो। बहुत ज़्यादा भीड़ है। वो दोस्त हेलमेट लेके गया और रिटर्न नहीं करवाए। हाँ, रिटर्न नहीं कर रहा है। नहीं, मैंने नहीं लिया, बोल रहे हैं क्या करूं उसको। खान भाई जा रहा था, खान भाई। हाँ, बंदा जा रहे भाई, फुल जोश में है लगता है। हेलमेट पीछे लेके डूस डास करके ले रहा है भाई, देख। और हम जो स्कूटी पे जा रहे हैं। बहुत ज़्यादा भीड़ था तो इसे घुमा के इधर लेना पड़ रहा है, नहीं तो शॉर्टकट था वो वहाँ पे। ओह भाई, इतना ज़्यादा ख़राब रोड, फुल रश है भाई मार्केट में। देख लो भाई, भीड़ देख रहे हो, इतना ज़्यादा भीड़। फेस्टिवल चल रहा है काली माता का, इसीलिए देख लो गाइस। और यहाँ पे वो नहाने के लिए आए हैं सब जितने भी। ये छपरा बंदा भाई तब से भाई फॉलो कर रहा था। बस बबुल के पास जाएंगे, उसके बाद थोड़ा उसका बाइक लेके वापस रोड पे जाएंगे। भीड़ देख लो भाई। वो देखो पुलिस। यहाँ से बाईपास जाना पड़ेगा। पुलिस की गाड़ी भाई देख लो। सूरज बस डूबना चाहे उस टाइम पे हम जाके थोड़ा सा वीडियो बनाएंगे वहाँ पर। इंस्टा पे देखना गाइज, मेरा इस यूट्यूब नाम से ही है, इंस्टाग्राम चैनल है प्रसाद हमायत, इस नाम से मैं। हाँ, एक बात आपको बोलना था कि मैंने नाम चेंज कर लिया मेरे चैनल का। वो देखो हमारा बड़ा भैया यार, बॉस है। आओगे क्या? तो गाइस जितना ही था वीडियो में, और वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें गाइज। और लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद।